आज की पूड़ी खाने के लिए मुझे पहले अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ी। देखिए मम्मी ने दाल पहले भिगो कर रख दी थी। अब मैंने सोचा चलो दाल की पूड़ी बनाते हैं। दाल को अच्छे से साफ पानी से धो लिया, फिर गैस जलाई, तेल डालकर और लहसुन मिर्च का तड़का लगा दिया। उसकी खुशबू आई ना भाई साहब, तभी से भूख लगने लगी थी। फिर थोड़ा मसाला डालकर दाल को पकने के लिए छोड़ दिया। दाल बनकर तैयार हो गई। अब मैंने सिलवट्टे पर दाल पीसने बैठ गई और भाई साहब दाल पीसते पीसते तो हाथ ही जवाब देने लगे। अब असली मुश्किल शुरू हुई। आटे में दाल भरना मेरे लिए तो बहुत मुश्किल है। मैं किसी तरह दाल भर रही थी और भाभी आराम से पूड़ी बना रही थी। मैंने कहा भाभी आप ही बना लो, मुझसे नहीं हो रही। फिर जैसे तैसे सारी पूड़ियाँ बनकर तैयार हुई। अब मैंने एक पूड़ी खाई और सच बताऊं भाई साहब इतनी टेस्टी बनी थी ना कि सारी मेहनत वसूल हो गई।